बोलो पी लीजिए बच्चे भी कितने बच्चे तो अंडे खराब हो लगता है। एक ही बच्चा इसका है ना, बच्चा अच्छा है ना, दिखना कलर बहुत साफ लगेगा। अंडे खराब हो गए, उसको फेंकना पड़ेगा आपको। 5 अंडे दिख रहे उसके। टांगे तो खराब होगी, बच्चे की टांगे खराब हो जाती है तो बच्चे। हाँ खराब भी ना होगा, गुटी पकड़ना उसके टांग पे पूरा नहीं होनी, ठेंगरे हो जाते। खाना तो इसके इस पर गुट चिपका है ना पूरा, वो तो चिपके होता है, वो अपनों को निकालना पड़ेगा। नहीं ठेंगरे भी हो जाते, बोला ठेंगरे ठेंगरा हो गया क्या? नहीं है ना, नहीं बच्चा अच्छा निकल गया इनमें बेटा है। कितने हैं? अरे बाप रे 3 इधर मत गए ना, बच्चे निकाली जाए सर कहाँ निकलना हो जाएगा। खाली है कंटे आ रहा, मत भूख कर दिया खाने डाले लगे इनको तो इसमें रखना रे भाई, रखता हूँ निकालना। अंडे 2 ये तो 2 की रखी है, इसके अंडे खराब हो गए। इसमें भी 2 बच्चे हैं क्या? हाँ इसके बाकी 3 अंडे बाकी नहीं यार 3 है बच्चे, 3 है क्या? नहीं 2 हाँ 3 है ना रे, खिलाड़ी हो गई है ना। 3 3 अंडे 6 अंडे थे इसने। हाँ 3 है ना, 3 अंडे फुटने के। ठीक है खिलन दो उसको देख ले वो काली है उसको अपने बच्चे बने वाले। इसने यार 5 अंडे देखे यार, एक ही अंडा हो गया। ठीक है बाकी गंदे पूरी मट्टी पहले दो वो इसके बच्चे निकालना है ना अपने को। आप भी गाय निकाला खुद ही निकलेगा वो बड़ा होने का। अंडे फेंकना है, वो अंडे फेंकेंगे, अंडे देंगे नहीं। वो मट्टी के रेजूर निकालना मतलब टांगे खराब हो जाती है। हाँ पैर के निकालना पड़ेगा, उसके पैर खराब हो जाएंगे। वो तो हो गए बच्चे 6 7 ये क्या करते हैं अपन, ये मटका है ना जो ये